अब हम गिट का बेसिक वर्कफ्लो देखेंगे। अभी तक हमने गिट की डिस्ट्रीब्यूटेड वर्जन सिस्टम की सारी डेफिनेशंस देख ली। अब हम देखते हैं कि एक्चुअली जब हम प्रैक्टिकली गिट की रिपोजिटरी बनाएंगे तो क्या क्या स्टेप्स फॉलो करने पड़ेंगे। सबसे पहले आप जो भी ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ कर रहे हैं, फॉर एग्जांपल मैं इस वक्त विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ कर रहा हूँ, तो मैं सी पर जाके एक फ़ोल्डर बनाऊँगा रेपो के नाम से। उसमें जो मैं प्रोजेक्ट बनाना चाह रहा हूँ, मैंने प्रोजेक्ट का नाम रख दिया माई प्रोजेक्ट। ये भी एक फ़ोल्डर है। इस वक्त ये डायरेक्टरीज़ हैं जो कि आपके नॉर्मल ऑपरेटिंग सिस्टम में डायरेक्टरीज़ होती हैं। फिर उस डायरेक्टरी में जाके मैं टर्मिनल ओपन करूँगा, कमांड प्रॉम्प्ट, और उस टर्मिनल में जाके यहाँ से गेट स्टार्ट होगा, मैं लिखूँगा गेट स्पेस इनिट। अब तक ये फ़ोल्डर नॉर्मल डायरेक्टरी फ़ोल्डर था आपका ऑपरेटिंग सिस्टम का। जब आपने इसमें लिख दिया गेट स्पेस इनिट, इसमें गिट की रिपोजिटरी इनिशलाइज हो जाती है, यानी कि अब गिट इसको ट्रैक करना शुरू कर देगा। इस फोल्डर में जो भी फाइल्स होंगी, जो भी डायरेक्टरीज होंगी, उनको गिट ट्रैक करेगा। उनमें जो भी चेंजेस होंगे गिट आइडेंटिफाई करके आपको बता सकता है। तो हमने गिट स्पेस इनिट लिखा, डायरेक्टरी क्रिएट हो जाएगी। फिर उस डायरेक्टरी में कुछ फाइल्स क्रिएट कर लें, first.txt second.txt की फ़ाइल बनाएं और उन फाइल में कुछ चेंजेस करें। अभी तक ये फाइल अनट्रैक है, यानी कि इनमें आप कंटिन्यूसली चेंजेस करते रहेंगे। गिट को नहीं पता चलेगा कि आप क्या चेंज कर रहे हैं। गिट को सिर्फ ये नज़र आएगा कि फाइल है और उसमें कुछ टेक्स्ट है। अब आप चाहते हैं कि इन फाइल्स को ट्रैक करना शुरू कर दें, तो आप कॉल करेंगे गिट स्पेस ऐड डॉट स्पेस डॉट, गिट स्पेस ऐड स्पेस डॉट। वो क्या करेगा, करंट डायरेक्टरी में जितनी भी फाइल्स होंगी उन सबको स्टेजिंग एरिया में ऐड कर देगा। इस वक्त मिसाल के तौर पे हमारे पास फर्स्ट और second.txt है, तो ये दोनों फाइल्स स्टेजिंग एरिया में ऐड हो जाएंगी। अब इन फाइल्स को गिट ने ट्रैक करना शुरू कर दिया है। अभी तक ये स्टेजिंग एरिया में है, कमिट नहीं हुई है। अगला स्टेप ये होगा कि हम इनको कमिट कर दें, यानी कि इन फाइल्स को गिट के पास स्नैपशॉट के लिए, रिकॉर्डिंग के लिए रजिस्टर करवा दें। तो अगली कमांड होगी हमारी गिट स्पेस कमिट स्पेस -m स्पेस कमिट मैसेज। आप कोई भी मैसेज लिखेंगे, और ये मैसेज बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि जब आपकी गिट की हिस्ट्री बनती है तो आपको पता होना चाहिए कि किस कमिट में आपने क्या चेंजेस किए हैं। तो वो आप कमिट मैसेज ही बताएगा कि क्या चेंज हुआ है। तो आप कमिट मैसेज लिखेंगे और एंटर कर देंगे। तो अब तक हमने क्या किया, रिपोजिटरी क्रिएट की, फाइल्स बनाई, उन फाइल्स को स्टेजिंग एरिया में ऐड किया गिट ऐड के थ्रू, और फिर उन फाइल्स को हमने कमिट कर दिया। तो ये पूरा इस प्रोसेस आपको गिट की पहली दफ़ा कोई भी फाइल चेंज करके उसमें क्रिएट करके उसमें रिकॉर्ड करने के लिए ये पूरा प्रोसेस फॉलो करेंगे। इसी तरीके से आप मल्टीपल टाइम्स चेंजेस करके उसको कमिट करें। जितनी बार आप चेंज करके कमिट करते चले जाएंगे, गिट का रिकॉर्ड बनता चला जाएगा। और अगर आप देखना चाह रहे हैं गिट की हिस्ट्री, तो आप एक कमांड एग्जीक्यूट कर सकते हैं, गिट स्पेस लॉग। गिट स्पेस लॉग क्या करेगा, जितने भी कमिट्स होंगे उन सब की हिस्ट्री आ जाएगी। किस वक्त कमिट हुआ था, किसने कमिट किया था, उसका नाम क्या है, ईमेल क्या है और टाइम क्या है, और उसके कमिट का मैसेज। तो वो पूरी हिस्ट्री आपके पास आ जाएगी। गिट लॉग करेंगे तो पूरा आपके पास नज़र आ जाएगा।